आप भी अपने वीडियो में फ़नी साउंड ऐड करना चाहते हैं तो आप इस वाले ऐप को खोल सकते हो जो प्ले स्टोर में है और बिल्कुल फ्री है। इसमें आपको अलग अलग साउंड मिल जाएगा। आपको हंसने वाला साउंड, उसके बाद रोने वाला साउंड, उसके बाद बहुत सारा साउंड आपको मिल जाए, यानी कि बहुत सारा फ़नी साउंड आपको मिल जाएगा। तो जाइए चेकआउट कीजिए, ये है और लिंक डिस्क्रिप्शन में है। जाइए और वीडियो बनाइए।